Hello students, in previous class we had discussed how to obtain wool from the silk. Okay, we had discussed about the process of obtaining wool from the silk. Okay, there was a process, I think there are 6 steps to get wool from silk. The 6 steps was shearing, that is the cutting of fleece, scouring, that is the removes out the dirt and dust from the fleece, shotting, that is the separating the fleece into their color and sizes. Next one was dyeing. Okay, dyeing is coloring of the fleece. And next was combing. Combing is straightening out the fleece. Okay, and the last one was spinning. Spinning to spin into yarn. Okay. So there was 6 steps to obtain wool from silk. Okay. So अगर आपको ये obtaining of wool समझ में ना आया हो तो आप पिछली वीडियो हमारे देखें, ठीक है? पिछली वीडियो में मैंने one by one सबका description दिया है, सबको describe किया है, okay? और next topic today we will discuss about the occupational hazards. Okay. Silk. What is silk? Sericultures, life cycle, your life history of silk moth. Okay, and how to obtain silk from silkworm. These are the topics of today's. Okay, so let's start one by one. First topic is occupational hazard. Okay, we have discussed about occupational hazards in previous class. Okay, but let's see. There were the steps of obtaining wool from sieves. That was sorting. Okay, sorting is the steps in which it was the process in which we separate out the fleece into their according to their color, according to their sizes and other characteristics. Okay, so the person who separates the fleece into their characteristics is known as sorter. Okay, so in wool industries the job of sorter is very risky. Okay, because sometimes these sorters get infected by the bacteria whose name is anthrax. Okay, whose name is anthrax. Anthrax is a bacteria who infects the blood of sorters, okay, and causes death. So occupational hazards is also known as sorters disease, that is sorter apostrophe s disease. Okay, so occupational hazards mein aap kya likhoge? It is known as sorter disease because sometimes sorters get infected by a bacteria which is called anthrax. Okay, it get infected the blood of sorters and causes death. Okay, this disease is known as occupational hazard. Okay, so let's start the new topic, that is silk. Okay, everybody know about silk. What is silk? Silk is soft, strong and shining natural fiber. Okay, silk क्या होता है? बहुत ही चिकना होता है, ठीक है? बहुत ही मजबूत होता है, बहुत ही चमकदार होता है, ठीक है? ये एक natural fiber है. Natural fibers के बारे में मैंने discuss करी थी, ठीक है? Wool natural fibers में एक animals fiber था, animals fiber में पहला हम लोगों को wool पढ़ा, next is silk. Okay, तो silk क्या है? Silk is a natural fiber which is strong, shining and soft in nature. Okay, it is used to weave cloths. Okay, and it is obtained from silkworm, that is insect. Okay, तो क्या लिखोगे silk में? Silk is a natural fibers which is
which is shiny, strong and soft in nature. It is obtained from silkworm and it is used to weave cloths. Okay, so I hope कि सिल्क आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है? तो नेक्स्ट है आपका सेरिकल्चर्स। तो जैसा कि हमने सिल्क में डिस्कस करी थी कि सिल्क क्या है, सिल्क वॉर्म से मिलता है हमें, ओके? सिल्क वॉर्म से हमें सिल्क मिलता है। तो सिल्क वॉर्म का यहाँ पे रेयरिंग करना जरूरी है। रेयरिंग मैंने बताया था क्या होता है, रेयरिंग इज अ प्रोसेस ऑफ टेकिंग केयर या लुक आफ्टर, ओके? तो हम लोग क्या करेंगे, सिल्क वॉर्म को भी लुक आफ्टर करते हैं, मतलब देखभाल करते हैं, ठीक है? सिल्क विल लुक आफ्टर द सिल्क वॉर्म्स टू ऑब्टेन सिल्क फ्रॉम देम, ओके? तो सबसे पहले सेरिकल्चर्स में क्या होगा, द रेयरिंग ऑफ सिल्क वॉर्म्स फॉर ऑब्टेनिंग सिल्क इज कॉल्ड सेरिकल्चर्स, ठीक है? सिल्क वॉर्म्स का देखभाल करना ताकि उससे हम सिल्क को ऑब्टेन कर सके, इस प्रोसेस को हम लोग सेरिकल्चर कहते हैं, ओके? तो क्या होगा इसका डेफिनेशन, द रेयरिंग ऑफ सिल्क वॉर्म फॉर ऑब्टेनिंग सिल्क इज कॉल्ड सेरिकल्चर, ओके? सो सेरिकल्चर समझ में आ गया होगा आप लोगों को, ठीक है? नेक्स्ट चलते हैं आप लोग, हम लोग दैट इज लाइफ हिस्ट्री ऑफ सिल्क मोट, ओके? लाइफ हिस्ट्री ऑफ सिल्क मोट, सिल्क मोट कैसे आखिर स्टार्टिंग उसका कहां से होता है, उसके लाइफ का फिर एंड कहां पे होता है उसके लाइफ का, ठीक है? तो जनरली सिल्क मोट का जो लाइफ हिस्ट्री है इट इज वेरी इंटरेस्टिंग, ठीक है? सिल्क मोट जो है डजंट बॉन्ड्स डायरेक्टली फ्रॉम द एग, ठीक है? तो एग से डायरेक्ट जो है सिल्क वर्म बॉन्ड नहीं होता, ठीक है? ये प्रोसेस बाय प्रोसेस सिल्क मोट्स में कन्वर्ट होता है ये एग, ठीक है? तो इसलिए लाइफ हिस्ट्री ऑफ सिल्क मोट्स थोड़ी इंटरेस्टिंग है, ओके? सिल्क मोट्स इज रिजेंबल्स लाइक अ बटरफ्लाई, लुक लाइक अ बटरफ्लाई, एक बटरफ्लाई की तरह ही दिखता है सिल्क मोट्स, ओके? नेक्स्ट है, चलते हैं डिस्कस करते हैं हम लोग लाइफ हिस्ट्री सिल्क मोट्स का। तो लाइफ हिस्ट्री में सबसे पहले किसी भी ऑर्गेनिज्म से लाइफ हिस्ट्री पढ़ने से पहले सबसे पहले हम उसका सोर्स जानेंगे। सबसे पहले उसका सोर्स एग होता है, एग से ही कोई भी ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस होता है, जनरली ज्यादातर ऑर्गेनिज्म एग से ही प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है? तो सिल्क मोट्स भी हमारा एग से ही प्रोड्यूस होता है, ठीक है? तो एग्स कन्वर्टेड इनटू लार्वा व्हिच इज नोन एज कैटरपिलर, ओके? एंड इट इज ऑल्सो नोन एज सिल्क वॉर्म, ओके? एग जो है ग्रो होता है, ठीक है, हैच होता है इन द सुटेबल टेम्परेचर, सुटेबल ह्यूमिडिटी एंड हाइजेनिक नेचर, ठीक है? तो एग क्या होता है, दैट एग्स गेट कन्वर्टेड इनटू लार्वा और कैटरपिलर और सिल्क वॉर्म, ओके? इट इज ऑल्सो नोन एज सिल्क वॉर्म बिकॉज दिस सिल्क वॉर्म प्रोड्यूसेस सिल्क, ओके? नाउ द लार्वा और कैटरपिलर गेट कन्वर्टेड इनटू प्यूपा, ओके? दिस प्यूपा डेवलप्स एंड ग्रो एंड बिकम्स अ सिल्क मोट, ओके? बिकम्स अ सिल्क मोट, अगेन दिस सिल्क मोट लेज एग, अगेन दिस प्रोसेस कंटिन्यू, ओके? सो आई होप कि ये आपको समझ में आ गया होगा। अब हम इसको स्टेप बाय स्टेप समझेंगे, ठीक है? तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या है, फीमेल सिल्क मोट लेज एग ऑन लिप्स ऑफ मलबरी ट्री, ठीक है? तो मलबरी ट्री में क्या होता है, ये फीमेल सिल्क मोट जो होते हैं, ठीक है, सिल्क मोट्स मेल और फीमेल दोनों होते हैं, तो फीमेल सिल्क मोट्स जो होते हैं मलबरी ट्रीज में जाकर क्या करते हैं, उसके पत्तों पर ये कम से कम नहीं भी तो मोर देन हंड्रेड्स एग्स को क्या करते हैं, ये ले करते हैं एट वन टाइम, ठीक है? एक समय में ये क्या करते हैं, 100 से ज्यादा एग्स को ले करते हैं, ओके? फीमेल सिल्क मोट लेज एग्स ऑन लिप्स ऑफ मलबरी ट्रीज, ओके? दे ले एग्स मोर देन हंड्रेड्स एट ए टाइम, ओके? नेक्स्ट प्रोसेस क्या है, अब ले एग को तो लेकर दिया इन्होंने, ठीक है? नेक्स्ट प्रोसेस क्या है, एग हैज टू बिकम्स लार्वा, अब उस एग को हैच करना पड़ता है, ठीक है? उसको सेवना पड़ता है, द हैच टू बिकम्स लार्वा और कैटरपिलर्स, ओके?
तो दिस एग्स गेट हैस्ड, ओके, गेट हैस्ड इन सुटेबल टेम्परेचर्स, सुटेबल ह्यूमिडिटी एंड इन हाइजीनिक कंडीशंस, ओके. दिस देन द लार्वा और द कैटरपिलर कम्स आउट फ्रॉम द एग. ओके, नाउ दिस कैटरपिलर फीड ऑन मलबरी लीव्स टू ग्रो इन साइज. ठीक है, तो एग से जो कैटरपिलर निकलते हैं, ठीक है, वो कैटरपिलर क्या होता है, मलबरी ट्रीज के पत्तों को खाते हैं. ठीक है, मलबरी ट्रीज के पत्तों को खाते हैं और अपने आप को ग्रो करते हैं. ओके, इट फीड्स ऑन मलबरी लीव्स एंड ग्रो इन साइज. ठीक है, मलबरी ट्री के पत्तों को खाते हैं और अपने साइज को बढ़ाते हैं. ठीक है, एटलीस्ट 25 टू 30 डेज अराउंड अ मंथ ये मलबरी ट्रीज के पत्तों को खाते हैं अपने आप को बढ़ाने के लिए, अपने आप को ग्रो करने के लिए. ठीक है, नेक्स्ट स्टेप इज, तो ये जो है मलबरी ट्रीज के पत्तों को खाते हैं और अपने बॉडी को ग्रो करते हैं, तो नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या होगा, नाउ लार्वा और ये क्या है कैटरपिलर इज रेडी टू मूव नेक्स्ट स्टेज ऑफ लाइफ. ठीक है, अब क्या होता है, जब ये अपने आप को ग्रो कर लेते हैं तो एक टाइम ऐसा आता है जब ये स्टॉप फीडिंग करते हैं, मतलब कि खाना बंद कर देते हैं. ठीक है, ये अपने आप को कंप्लीटली ग्रो कर चुके होते हैं उस टाइम. ठीक है, नाउ नेक्स्ट स्टेप इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, नेक्स्ट स्टेप इज, नाउ दिस कैटरपिलर इज रेडी टू मूव इट्स नेक्स्ट स्टेप ऑफ लाइफ. ठीक है, नेक्स्ट स्टेज ऑफ लाइफ, दैट इज प्यूपा, दैट इज प्यूपा. ओके, तो ये क्या करता है, लार्वा जो है अब प्यूपा में कन्वर्ट होने के लिए तैयार होता है, क्योंकि अपने आप को ये फुल्ली ग्रो ऑफ कर चुका होता है बाय फीडिंग्स मलबरी लीव्स एटलीस्ट 25 to 30 days. ओके, अब ये क्या होता है, रेडी टू मूव इन नेक्स्ट स्टेज, दैट इज प्यूपा. प्यूपा में क्या होता है, ये प्यूपा में कन्वर्ट होने से पहले क्या करता है, ये इट वेव्स अ नेट टू होल्ड इटसेल्फ. ओके, कैटरपिलर क्या करता है कि वेव्स, मतलब कि एक जाल बुन देता है अपने आप को होल्ड करने के लिए, अपने आप को कवर्ड करने के लिए. ठीक है, एक चारों तरफ अपने जाल बुन देता है और अपने आप को कवर्ड कर लेता है उसके अंदर. ठीक है, देन स्विंग इट्स हेड साइड टू साइड, और अपने हेड को क्या करता है, ये साइड टू साइड मूव करता है, साइड टू साइड, दैट इज इन द शेप ऑफ एट. एट जो हम लोग लिखते हैं ना, उस एट के शेप में ये क्या करता है, अपने हेड को मूव करता है. ठीक है, अपने हेड को मूव करता है. ठीक है, ड्यूरिंग दिस मूवमेंट ऑफ हेड इट सीक्रेट्स अ प्रोटीन. ठीक है, इट सीक्रेट्स अ प्रोटीन. ठीक है, दैट प्रोटीन इज नॉन एज दैट प्रोटीन इज नॉन एज सिल्क फाइबर्स व्हेन इट गेट हार्ड. ठीक है, when it get hard. ठीक है, तो क्या होता है कि ये जो लार्वा या जो कैटरपिलर्स हैं, ये अपने आप को प्यूपा में, मतलब लाइफ के नेक्स्ट स्टेज में जाने के लिए ये क्या करते हैं, एक जाल को बुनते हैं, एक वेब्स, ये वेब्स करते हैं. ठीक है, एक जाल को. ठीक है, एंड अपने आप को कवर कर लेते हैं. ठीक है, तो ड्यूरिंग दिस पीरियड क्या होता है, इनका जो हेड होता है, ठीक है, ये हेड क्या होता है, एट के साइड टू साइड मूव करता रहता है. ठीक है, तो साइड टू साइड मूव करता रहता है, तो साइड टू साइड मूव करने के दरमियान ही क्या होता है, एट सीक्रेट्स करता है एक प्रोटीन्स, प्रोटीनियस लिक्विड. ओके, प्रोटीनियस लिक्विड जब एयर के कॉन्टेक्ट में आता है तो क्या होता है, ये हार्ड हो जाता है. ठीक है, और ये हार्ड हो जाता है, और इसी हार्डनेस को हम लोग क्या कहते हैं, इसी हार्डनेस सब्सटेंस को हम लोग सिल्क फाइबर कहते हैं. ठीक है, वो सिल्क फाइबर हो जाता है. ठीक है, अब देखिए क्या होता है, एक टाइम ऐसा आता है जब ये कैटरपिलर्स जो है अपने आप को फुल्ली कवर्ड कर लेता है. ठीक है, फुल्ली कवर्ड कर लेता है, कैसे कवर्ड कर लेता है, तो वेब्स आर नेट्स, अपने नेट को चारों ओर भून कर क्या कर लेता है, अपने आप को अपने ही भुने हुए नेट में फुल्ली कवर्ड कर लेता है. ठीक है, तो फुली कवर जो कर लेता है उसको हम क्या कहते हैं, देखिए, द सिल्की कवरिंग स्पून बाय सिल्क वर्म ऑफ सिल्क वर्म इज कॉल्ड कोकून्स. ठीक है, कोकून्स कहते हैं उसको.
जब ये फुल्ली कवर्ड कर लेता है अपने आप को टू डेवलप इनटू प्यूपा, ठीक है, तो उस फुल्ली कवर्ड सेल को हम लोग क्या कहते हैं, कोकून्स कहते हैं, ठीक है। तो कोकून्स का डेफिनेशन क्या हो जाएगा, द सिल्की कवरिंग इज पुल बाय सिल्क वॉर्म्स ऑफ सिल्क कोट इज कॉल्ड कोकून्स। ओके, सिल्की कवरिंग स्पून्स बाय सिल्क वॉर्म, सिल्की कवरिंग स्पून्स मतलब कि सिल्क का ये जो है ना, जो ये गुनते हैं नेट, ठीक है, दैट इज सिल्की कवरिंग, दैट इज सिल्की कवरिंग, एंड वो कवर होता है सिल्की, ठीक है, और उसको कंप्लीटली ये क्या करते हैं, अपने आप को होल्ड कर लेते हैं उस सिल्की कवर में, ठीक है, दैट सेल इज नॉन एज कोकून्स। ओके, when the silkworms cover itself completely in a hard shell of silk fibers, pupa is developed into it. ठीक है, जब ये अपने आप को completely cover कर लेते हैं, okay, when the caterpillars get completely covered into its shell, that is known as cocoons. ठीक है, its pupa is developed into it. pupa क्या होता है, उसके अंदर develop हो जाता है. okay, pupa develop हो जाता है. तो ये कोकून्स को क्यों वेव्स करते हैं, ताकि प्यूपा के डेवलपमेंट में ये प्रोटेक्ट कर सके ये कवर्ड। ओके, दैट्स व्हाई दे कवर्ड इटसेल्फ बाय कोकून्स। ओके, व्हेन प्यूपा कंप्लीटली डेवलप्ड, ओके, जब इसके कोकून्स के अंदर जो है प्यूपा कंप्लीटली डेवलप हो जाता है, ठीक है, तब जो है वो डेवलप एन अडल्ट सिल्क वॉर्म कम आउट, तब ये कम्प्लीटली डेवलप होने के बाद जो है कोकून्स टूट जाता है, ठीक है, और एक एडल्ट सिल्क वॉर्म जो है उस कोकून से बाहर आ जाता है, ठीक है। दिस इज द लाइफ हिस्ट्री ऑफ सिल्क वॉर्म। ओके, तो ये सिल्क वॉर्म क्या करता है, फिर से जो फीमेल सिल्क वॉर्म होगी वो फिर से एक को लेकर आएगी, फिर से ये कंटिन्यू लाइफ चलता रहेगा। ओके, so this is the whole about the life history of cocoons. okay, to ab hum chalenge how to obtain silk from silkworm. ab hum silk kaise प्राप्त करेंगे, सिल्क कैसे प्राप्त करेंगे सिल्कवॉर्म से। तो जैसा कि हमने डिस्कस किया था कि लार्वा, कैटरपिलर और सिल्कवॉर्म दोनों एक ही चीज, तीनों एक ही चीज होता है, ठीक है, और सिल्कवॉर्म इसका नाम, कैटरपिलर्स को सिल्कवॉर्म नाम इसलिए दिए ताकि हमें सिल्क इसी से मिलता है, ठीक है। तो हम कैसे सिल्क इससे लेते हैं, कैसे हमें सिल्क मिलता है इससे, ठीक है। तो हाउ टू ऑब्टेन सिल्क फ्रॉम सिल्कवॉर्म, ठीक है, तो देयर आर थ्री और फोर स्टेप्स, ठीक है, तो there are 3 to 4 steps to obtain silk from silkworms. okay, the first step is rearing of silks to obtain cocoons. okay, rearing of silkworms to obtain cocoons. okay, to hame kya karna padta hai, first silkworms ko hum wo sab kuch provide karenge, theek hai, jisse ki wo apne body ko grow kare aur cocoons में, मतलब कि स्पून्स करें, अपने अपने आप को कवर्ड करें एक सेल में, दैट इज नॉन एज कोकून्स, ठीक है। जब सेल्स में ये अपने आप को कन्वर्ट करने लगेगा, जब अपने आप को कवर्ड करने लगेगा, तो उसी सेल से तो हमें सिल्क मिलता है, ठीक है। रियरिंग ऑफ सिल्क वॉर्म्स टू ऑब्टेन कोकून्स, ठीक है, तो इसमें क्या होगा, एग्स आर प्लेस्ड इन ए सुटेबल टेम्परेचर, जैसा कि पहले बताया था, पहले में ही एग को क्या करेंगे, ठीक है, रियरिंग में क्या क्या प्रोसेस होता है, एग को क्या करेंगे हम लोग, ऐसे जगह पे रखेंगे, ठीक है, अगर ये नेचुरली डेवलप हो रहा है तब तो ये मलबरी ट्रीज पे नेचुरली खुद पे खुद हो जाएगा, ठीक है, लेकिन अगर आप सेरिकल्चर करते हैं, सेरिकल्चर का प्रोसेस, ठीक है, तो आपको क्या करना पड़ता है, उस एग को एक सुटेबल टेम्परेचर पे, सुटेबल ह्यूमिडिटी पे और सुटेबल हाइजेनिक प्लेसेस पे उसको रखना पड़ेगा, ठीक है, ठीक है। तो यू हैव टू प्रोवाइड दैट एग्स अ सुटेबल टेम्परेचर, सुटेबल ह्यूमिडिटी एंड हाइजेनिक कंडीशंस। ओके, आफ्टर हैचिंग द एग्स, ओके, आफ्टर हैचिंग द एग्स द लार्वा इज प्रोड्यूस्ड, ठीक है। अब ये क्या होता है, आप इतने टेम्परेचर, इतने ह्यूमिडिटी, इतने कंडीशन दोगे तब क्या होगा, वो एग जो है हैच हो जाएगा और उससे क्या होगा, लार्वा प्रोड्यूस होगा, लार्वा बाहर आएगा, ठीक है। अब देखिए, तो नेक्स्ट स्टेप क्या होता है हमारा,
प्रोसेसिंग ऑफ कोकून्स टू ऑब्टेन सिल्क फाइबर्स। ठीक है, अब कोकून से हम कैसे करते हैं, कोकून से हमें सिल्क फाइबर्स को लेना है, प्राप्त करना है। तो कैसे प्राप्त करेंगे, कोकून्स आर गेट कलेक्टेड एंड प्लेस इन हॉट वाटर। ठीक है, तो आपको अभी मैंने बताया था लाइफ हिस्ट्री में कि कोकून्स व्हाई कोकून्स ऑब्टेंड, व्हाई कोकून्स प्रोड्यूस्ड। ठीक है, बाय सिल्क वर्म्स। ठीक है, तो सिल्क वर्म क्या होता है, सिल्क वर्म्स क्या होता है, कोकून्स को अपने चारों ओर क्या करता है, फर्दर डेवलपमेंट के लिए, मतलब कि प्यूपा में कन्वर्ट होने के लिए क्या होता है, कोकून से अपने आप को कवर कर लेता है। ठीक है, और उसी कोकून से हमें क्या मिलता है, सिल्क वर्म मिलता है। ठीक है, तो क्या होता है कि वो सिल्क कोकून्स को हम क्या करते हैं, सिल्क वर्म कैसे ऑब्टेन करेंगे, तो दैट कोकून्स इज प्लेस्ड इनटू हॉट वाटर। ओके, तो कोकून्स हम वहां से लेंगे और उसको हॉट वाटर में रख लेंगे। ठीक है, कोकून्स आर गेट कलेक्टेड एंड प्लेस्ड इन हॉट वाटर टू सेपरेट आउट सिल्क फ्रॉम कोकून्स। ठीक है, तो हॉट वाटर्स में क्या होगा, हॉट वाटर में जैसे हम कोकून्स को डालेंगे तो कोकून्स से क्या होगा, उससे सिल्क जो है हम लोग सेपरेट कर सकते हैं कोकून से। ठीक है, तो नेक्स्ट स्टेप इज प्रोसेसिंग ऑफ कोकून्स टू ऑब्टेन सिल्क फाइबर्स। ठीक है, तो इन दिस प्रोसेस वी प्लेस्ड कोकून्स इनटू हॉट वाटर व्हिच सेपरेट्स द सिल्क फ्रॉम कोकून्स। ओके, द फर्स्ट स्टेप वाज रेयरिंग ऑफ सिल्क वर्म्स टू ऑब्टेन सिल्क। इन दिस स्टेप द एग इज प्लेस्ड इनटू suitable temperature, suitable humidity and suitable hygienic conditions. ठीक है, the second step the processing of cocoons to obtain silk fiber, that is cocoons are get placed into a hot water which separates the cocoons silk from the cocoons. ठीक है, this is the second step. And the third step is converting silk fibers into silk cloths. ठीक है, अब क्या होता है, जो with the obtaining silks from cocoons, the obtaining silks from cocoons get converted into सिल्क क्लॉथ्स। ठीक है, तो कैसे कन्वर्ट होता है, सिल्क फाइबर इज पुल्ड टू फॉर्म सिल्क थ्रेड्स कॉल्ड सिल्क यार्न्स। ठीक है, दो सिल्क फाइबर्स व्हिच वी ऑब्टेन्ड फ्रॉम कोकून्स गेट कन्वर्टेड इनटू सिल्क थ्रेड। ठीक है, उसको हम लोग कन्वर्ट करते हैं सिल्क थ्रेड से। ठीक है, इफ देयर आर डिफरेंट मशीन्स टू कन्वर्ट सिल्क थ्रेड्स इनटू सिल्क फाइबर्स इनटू सिल्क थ्रेड। ओके, तो क्या करते हैं हम लोग, उसको सिल्क थ्रेड में कन्वर्ट करते हैं, सिल्क फाइबर्स स्पून्स टू फॉर्म सिल्क थ्रेड्स कॉल्ड सिल्क यार्न। ठीक है, तो कन्वर्जन ऑफ सिल्क फाइबर्स इनटू सिल्क थ्रेड इज नॉन एज सिल्क यार्न। ओके, तो सिल्क थ्रेड को सिल्क फाइबर को हम लोग सिल्क थ्रेड में कन्वर्ट करते हैं, तो उस प्रोसेस को हम लोग सिल्क यार्न कहते हैं। ठीक है, और इस सिल्क यार्न से हम लोग क्या कर सकते हैं, इस सिल्क यार्न से हम लोग कपड़े बना सकते हैं, वी कैन वीव क्लॉथ्स। ओके, now there is a topic is that is reeling. okay, reeling kya hota hai, silk ko reeling kaise karte hain. theek hai, the process of taking out silk fiber from cocoons to use as silk is called reeling. theek hai, ab silk fiber se hum log silk jo hai bahar nikalte hain. theek hai, bahar nikalte hain to use that fibers into silk. okay, as a silk is known as reeling. okay, so reeling ke kya likhenge, the process of taking out silk fibers from cocoons to use as a silk, the process of taking out silk fibers from silk from silk fibers is known as reeling. theek hai, the process of taking out silk fibers from cocoons to use as a silk. ठीक है, कोकून से हम लोग सिल्क फाइबर्स को लेते हैं और उसको सिल्क एज ए सिल्क यूज करते हैं। ठीक है, यानी कि कपड़े वपड़े बनाने में फिर उसको हम फर्दर यूज करते हैं। ठीक है, या यार्न में उसको कन्वर्ट करते हैं। ठीक है, दिस प्रोसेस इज नॉन एज रिलिंग। ठीक है, तो आई होप कि आपको ऑक्यूपेशनल हैज़ार्ड समझ में आ गया होगा। ओके, दिस इज अ शॉर्टेस्ट डिजीज व्हिच इज कॉज्ड बाय एंथ्रेक्स बैक्टीरिया। ठीक है, इट इन्फेक्ट्स आवर ब्लड एंड इट कॉजेस डेथ। ठीक है, सिर्फ समझ में आ गया, सेरिकल्चर समझ में आ गया होगा, लाइफ हिस्ट्री आप लोगों का बहुत इजी है, ये भी समझ में आ गया होगा। दैट इज नेक्स्ट स्टेप इज हाउ टू ऑपरेट सिल्क फ्रॉम सिल्क वॉर्म्स। ठीक है, तो सिल्क और सिल्क वॉर्म में क्या, मैंने तीन स्टेप बताया था, रियरिंग ऑफ सिल्क वॉर्म्स टू ऑपरेट कोकून्स। ठीक है, प्रोसेसिंग ऑफ कोकून्स टू ऑपरेट सिल्क फाइबर्स, एंड नेक्स्ट वन वाज कन्वर्टिंग सिल्क फाइबर्स इनटू क्लॉथ्स। ओके, तो अब मैं देख लेता हूँ हमारा नेक्स्ट
टॉपिक क्या है फ्रॉम एनसीईआरटी बुक. रिलिंग ऑफ सिल्क इज द लास्ट टॉपिक. ये हमारा लास्ट टॉपिक था. ठीक है, ये हमारा लास्ट टॉपिक था, तो आई होप ये चैप्टर आपको समझ में आया होगा. अगर अभी भी कोई भी डाउट है अगर आपको, ठीक है, तो कल या नेक्स्ट क्लास में मैं आपको इसके बारे में और डिस्कस कर दूंगा. आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं क्या क्या आपको डाउट है. ठीक है, तो लास्ट रेलिंग इज द लास्ट टॉपिक. रेलिंग को एक बार फिर से मैं डिस्कस कर दूं. द प्रोसेस ऑफ टेकिंग आउट सिल्क फाइबर फ्रॉम कोकून्स टू यूज एज ए सिल्क इज नॉन एज रेलिंग. ओके, प्लीज हैव अ लुक. थैंक यू.